रिपोर्टर हम रिपोर्ट एक्सक्लूसिव। धक्का पले ट्रेन, पैसेंजर धक्का दे चला रहे ट्रेन। बस के सफ़र में तो अक्सर होता रहता, अब ट्रेन भी। देखिए अजीब वाकया, फिर करते चर्चा। काय भैया रेलवे की धज्जियां उड़ाए रही। ये देखो, आप देख रहे हैं स्पष्ट। ये मोदी की रेल, ये मोदी की रेल। यही देखना बाकी रह गया था। अभी तक बस में धक्का लगाया जाता था, अब ये देखना बाकी रह गया था। अब रेल भी इस तरह से जाया करेगी, अब ट्रेन भी इस तरह से जाया करेगी। यात्री पहुंचेगा, युवावस्था में चलेगा, वृद्धावस्था में पहुंचेगा गंतव्य स्थल तक। डीजल खत्म होने पर हुई ये कार्रवाई। ये देखिए, ये भारतीय रेल की हालत है। ये भारतीय रेल की स्थिति, ये देखिए आप। और ये अछलदा स्टेशन, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये अछलदा स्टेशन है। ये अछलदा स्टेशन है और ये ट्रेन जा रही है। देखा आपने, पैसेंजरों के धक्के से चल रही ट्रेन। जैसा कि वीडियो रिकॉर्डिंग करते भाई भी बता रहे कि डीजल खत्म हो गया, तो सभी ने मिलकर ट्रेन को धक्का लगाकर चलाया। मोदी पर कटाक्ष भी कर रहा कि ये मोदी की रेल। छोड़िए साहब, दिल जलाए वो तो। लेकिन सवाल तो खड़ा होता ही है, डीजल खत्म हो गया तो पैसेंजरों से धक्का लगवाया। क्यों हो गया डीजल खत्म? किसकी लापरवाही? ये तो छोटी ट्रेन, छोटा स्टेशन। अगर कोई मेल एक्सप्रेस या सुपरफास्ट होती तो लापरवाही तो हुई है। जांच हो और सुनिश्चित हो कि कभी भी पुनरावृत्ति न हो। अचलदा स्टेशन पर मौजूद हमारे साथी ने वीडियो बना उत्तर प्रदेश के ग्रुप, सिर्फ पत्रकारों का ग्रुप में शेयर कर आपको बताने के लिए हमें भेजा। स्पेशल रिपोर्ट एवं यूनिक वीडियोस के लिए सब्सक्राइब जरूर करें। त्वरित एवं ज्वलंत मुद्दों पर सप्ताह की बात आनंद पुरोहित के साथ देखना ना भूले इसी चैनल पर।